तो दोस्तों, आप सब कैसे हैं। इस बढ़ती ठंड में आप लोगों को मैं मसालेदार काढ़ा बनाने की विधि बताने जा रही हूँ। और देखिए, ये मसाला मैं काढ़ा में डालूंगी। ये दालचीनी है, ये लौंग है, ये सौंफ है, ये तेज़पत्ता है, ये अदरक है, ये काली मिर्च है, ये बड़ी इलायची। इन सबको मैं कूट के इसके बाद काढ़े में डालूंगी और अच्छे से पका के काढ़ा तैयार करूंगी। हाँ तो दोस्तों, इन सबको मैं इकट्ठा करके अब कूटने जा रही हूँ। हाँ देखिए, आप सब देखिए, अब मैं 1 लीटर पानी रख रही हूँ काढ़ा बनाने के लिए। मैंने गैस पर भगोने में 1 लीटर पानी रख दिया है काढ़ा, मसालेदार काढ़ा बनाने के लिए। तो देखिए, अब हम इन सारे मसालों को, इसको हम अच्छे से कूट लिए हैं, इसको हम इसमें निकाल लेंगे। निकाल लिए। इसके बाद अब हम इसको, जो पानी रखे हैं काढ़ा बनाने के लिए, अब इसको हम उसी में डाल देंगे सब। इसके बाद अब हम इसमें 1/2 टीस्पून चाय की पत्ती डालेंगे और इसमें हम अब चीनी डालेंगे। और चीनी आप सब स्वाद अनुसार डालिएगा। इसमें हम इतनी चीनी डाल दिए हैं। आप लोगों को जैसा पीना होगा, हल्का मीठा या तेज़ मीठा, उसी हिसाब से आप लोग चीनी इसमें डालेंगे। हाँ तो देखिए आप सब, अब हम जब तक ये अच्छे से उबलने ना लगे, हम गैस को तेज़ कर दे रहे हैं। तेज आंच पर इसको हम उबालेंगे और जब तरीके से उबलने लगेगा तो हम इस गैस को धीमा कर देंगे। गैस को धीमा करके 5 से 7 मिनट तक खूब अच्छे से पका लेंगे। देखिए, अब ये चाय अच्छे से पकने लगी है, इसमें उबाल अच्छे से आ गया है। तो हम इसके लिए अब गैस को धीमा कर देंगे। बहुत ज़्यादा धीमा नहीं, थोड़ा धीमा करके इसको हम ढक देंगे ताकि ये अच्छे से 5 से 7 मिनट तक पक जाए। हाँ तो दोस्तों, अब ये काढ़ा पक चुका है अच्छी तरह से। अब हम इसको देखें कैसा हुआ पक के। इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है। और हाँ तो दोस्तों, अब हम इसको थोड़ा सा निकाल के और इसका टेस्ट देखें, इसमें कोई कमी तो नहीं है। काढ़ा तो हो गया है, अच्छी तरह से तैयार है, लेकिन इसमें हमको थोड़ी सी चीनी कम लग रही है, इसलिए हम इसमें थोड़ी सी चीनी मिलाएंगे। मैं इसको अब फिर से देखने जा रही हूँ इसमें चीनी कैसी है। हाँ, अब एकदम सही है, काढ़ा एकदम अच्छे से पक के तैयार हो गया है। अब मैं गैस को बंद कर दूंगी। कृपया इसे लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।